स्वागत है। आप देख रहे हैं न्यूज एक्सप्रेस की विश्वसनीय खबरें यूट्यूब के माध्यम से आपके मोबाइल पर बढ़ते हुए प्रमुख खबरों की ओर। सबसे पहले हेडलाइन। अजमेर शहर में चोरों के हौसले बुलंद। बुधवार सुबह मॉर्निंग वॉक पर निकली ललिता अग्रवाल के गले से 2 बाइक सवार युवक चेन स्नैचिंग की वारदात को अंजाम देकर फरार हो गए। शहर में आपराधिक वारदातें लगातार बढ़ती जा रही है। बुधवार सुबह मॉर्निंग वॉक पर निकली वर्धमान विहार कॉलोनी भाईसागर रोड निवासी ललिता अग्रवाल के गले से 2 अज्ञात युवक बाइक सवार स्नैचिंग की वारदात को अंजाम देकर फरार हो गए। पीड़ित द्वारा गंज थाने में शिकायत दर्ज करवाई गई। मामले की जानकारी देते हुए गंज थाने हेड कांस्टेबल महेंद्र चंद बताया, पीड़ित महिला अब ललिता अग्रवाल की शिकायत के आधार पर आईपीसी के विभिन्न धाराओं के मुकदमे दर्ज कराकर घटना हुई थी और कब हुई थी? कल 7 जून को सुबह 6 बजे हुई थी। 6 बजे मैं निकली थी, 6:10 पे ये घटना हो गई। कहाँ जा रहे थे? तो मैं कॉलोनी में घूम रही थी, सुबह के वॉक कर रही थी। तो फिर वो 2 लड़के आए पीछे बाइक पे बैठ के और फिर मेरी चैन को मतलब तोड़ के और ले गए और पास वाली गली में घुस गए। किस जगह की घटना आंटी है? ये वर्धमान बिहार की, कौन थे? भाईसागर रोड पे वर्धमान बिहार, फतेहपुरिया भवन। किस तरीके से आए, कौन थे? कुछ गाड़ी नंबर वगैरह आपने देखा? गाड़ी नंबर मैं नहीं देख पाई। कैसी गाड़ी और थी? गाड़ी काले रंग की थी और लड़का था 25 साल का। वो उसने गुलाबी रंग की टी शर्ट और वाइट कैप ओढ़ रखी थी। और भी कोई थे या अकेला था? अकेली थी मैं उस टाइम तो, पर बाद में आवाज़ दी जब पास के कॉलोनी सारी आ गई। गाड़ी के ऊपर कितने थे? 2 लड़के थे। तो कौन से थाने में मुकदमा दर्ज करा दिया? हमने अनासागर मतलब चौकी पे करा दिया, गंज थाने में करा दिया। आपका नाम बताइए। मेरा नाम ललिता अग्रवाल। जी वैसे किस तरह का मामला है, किस तरह का मुकदमा दर्ज हुआ है? कल की बात है, कल 7/6/22 कल की तारीख है। कल एक महिला थी ललिता नाम की, ललिता वाइफ ऑफ ललिता अग्रवाल, वर्धमान विहार कॉलोनी भाईसागर रोड अजमेर की। तो वो सुबह घूमने निकली थी जल्दी और 6:10 AM पर वो जैसे ही घर में घुसने वाली थी तो उसी समय 2 लड़के आए थे एक बाइक पे। तो उन्होंने पीछे से झपट्टा मार के उसकी चैन तोड़ कर ले गए। उससे नाम पता पूछने की कोशिश की तो उन्होंने कहा मैं कुछ देख नहीं पाई और वो जल्दी ही उसकी तरफ झांकी तो उसको एक चलती हुई मोटरसाइकिल और 2 दुबले पतले लड़के देखे। चेहरा वगैरह वो पहचान नहीं पाई। और उसके बाद वो थाने पे आई तो सभी कंट्रोल रूम को मैसेज कराया, इतला की सभी जगह सभी थानों में मैसेज करवाया तलाश के लिए और उसके FIR दर्ज की। मुकदमा नंबर था 211/22, धारा 392 IPC में मुकदमा दर्ज किया और उनकी तफ्तीश बलदेव राम ASI OP अनासागर के जिम्मे की गई है। तलाश जारी है। कितनी रकम है लगभग चैन की? 2 तोले के लगभग चैन उन्होंने बताई थी। लगभग कितनी रकम? नहीं रकम नहीं, मतलब रकम तो आप देख लो, उस हिसाब से 2 तोले की बताई थी। आपका नाम महेश चंद, हेड कांस्टेबल PS गंज अजमेर। पड़ोसन की दादागिरी से तंग होकर वृद्ध महिला पहुंची SP की शरण में। अलवर गेट पुलिस पर सुनवाई नहीं करने का आरोप लगाया। होकर वृद्धा पहुंची SP की शरण में। अलवर गेट पुलिस पर सुनवाई नहीं करने का आरोप लगाया। अलवर गेट थाना इलाका स्थित सेवा टाटूड़ा की लाइन गुजर जाती नगर निवासी एक वृद्धा महिला की उसकी ही पड़ोस में रहने वाली राजनीतिक संरक्षण प्राप्त महिलाओं की दादागिरी से परेशान होकर गुरुवार को जिला पुलिस अधीक्षक विकास शर्मा के दरबार में गुहार लगाने पहुंच गई। पीड़िता वृद्धा के साथ उसकी बस्ती के सैकड़ों लोग शामिल थे। बस्ती के लोग भी उक्त कथित राजनीतिक संरक्षण प्राप्त महिलाओं की दादागिरी से परेशान बताए। उसके अलावा पुलिस भी उनकी पहुंच ऊपर तक होने के कारण उन्हीं की सुनवाई करती है, ऐसा आरोप भी पीड़िता वृद्धा और बस्ती लोगों ने लगाया। इसको लेकर के आए, क्या परेशानी आ रही है आपको? ये परेशानी आ रही है, पूरी बस्ती मेरे साथ है। मुझे 6 महीने हो गए, जिसके पहले भी कितनी बार मुझे मार लिया इन लोगों ने। मेरे कोई आगे पीछे नहीं है। मेरी एक लड़की है, एक नवासा है और बहुत हालत ख़राब कर देती है मेरी मार के। और चाहे जब भी लेटरिन फेंक देती है मेरे घर में और इतनी परेशान करती है कि मैं कितनी बार तो भूखी सो जाती हूँ। कल भी भूखी सो गए इनके लड़ाई के कारण। ये पड़ोसन मारती है, बुलबुल मारती है, शेरू मारती है, बंटी मारती है, निर्मला मारती है और इसकी माँ भी। सब बहुत बुरी हालत खराब करते हैं हमारी दोनों माँ बेटी की। कहता है तू तो रंडी, तू तो बदमाश, इधर से तेरे को निकालेंगे, यहाँ से निकल जा तू। हाँ
बस मकान कौन सा वो? मकान हमारा है। मकान छीनने के लिए वो मकान छीनने के लिए मेरी इतनी हालत खराब करती है। सब बस्ती वाले को मालूम है, इतना एक बेटा, मेरा बेटा बेचारा बोलता ही नहीं है वो किसी भी काम में। एक बेटा है मेरा, वो फंसा देती है, जैसे पड़ोसी के लड़के को फंसा दिया। इसने बेचारे ने क्या बिगाड़ा है? इज्जत लेके ऐसे फिरते ही क्या? आज कौन से मिलना है? आज कौन से मिलना है? आज मिलने आए हैं एसपी साहब से। आपका नाम? मेरा नाम हीरा देवी है। जी भैया बताइए, किसको लेकर के आए हैं? जी हमारी बस्ती के लोग हैं जिन्हों के ये हीरा देवी जी जिनका वो मकान बनने नहीं दे रही, उनके विरुद्ध है ये नाजायज़ उनका तंग कर रही है। तो बस्ती वालों ने मिलकर उनका सपोर्ट करा, इनको बोला कि बोला आप क्यों नहीं बनने दे रहे हो। तो उन्होंने मेरे ही भाई कुणाल और मेरे पिताश्री भूपेंद्र जिनकी उम्र 60 वर्ष है उन पर गंदे आरोप और अश्लील आरोप लगा दिए, जिसकी वजह से कोर्ट में मुकदमा दर्ज करवा दिया झूठा। और उनके साथ एक अनीता जो है वो झूठे गवाही में उनका साथ दे रही है और नाजायज़ तंग किया जाता है। और रोज़ दिन आए दिन का गाली गलौज का रोज़ का हो गया। पूरी बस्ती वाले पूरे परेशान हैं। पर आप पहले बस्ती वालों से पूछ सकते हो कौन लोग हैं वो क्या नाम है, सुषमा उर्फ शेरू, बुलबुल उर्फ मोनिका, बंटी और निर्मला है। और उनका क्या राजनीतिक दबाव, मतलब राजनीति में सक्रिय है, इस वजह से वो पुलिस वाले भी हमारी सुनवाई नहीं कर रहे हैं और मतलब पूरा पक्ष ले रहे हैं। बिना कोई गवाह के उन्होंने मुकदमा दर्ज कर दिया। कहाँ है माता जी का मकान? ये माता जी का मकान गुजर धरती सेवा टाटूड़ा की लाइन में है। ठीक है, आज किससे मिलने आए? आज ही हम एसपी जी से गुहार करना है कि हमारी मदद की जाए, कि हम बहुत परेशान हो चुके हैं। हर बस्ती में उन्होंने पहले भी एक के ऊपर मुकदमा दर्ज कराया, मोहन सिंह नाम है, वो भी आने को तैयार थे बट वो काम की वजह से नहीं आ पाए। आपका नाम? जी मेरा नाम सागर। पार्टी अजमेर संभाग द्वारा राज्यसभा चुनाव की प्रक्रिया में हो रही बाड़बंदी का आरोप और प्रत्यारोप के मद्देनजर एक प्रेस वार्ता रखी गई। आज दिनांक 9/6/22 को आम आदमी पार्टी अजमेर संभाग द्वारा राज्यसभा चुनाव की प्रक्रिया में हो रही बाड़बंदी और आरोप प्रत्यारोप के मद्देनजर एक प्रेस वार्ता रखी गई। प्रेस वार्ता को संबोधित करते हुए अजमेर संभाग को लेकर आज वापस प्रेस वार्ता आपको बुलाई है क्या? जैसा हम सब जानते ही हैं कि राज्यसभा चुनाव जो हैं वो अपनी प्रक्रिया में हैं और उसके साथ ही जो विभिन्न राजनीतिक पार्टियां हैं वो बाड़बंदी वाले अपने काम शुरू कर चुकी हैं। एकमात्र पार्टी है आम आदमी पार्टी जो जनता के मुद्दों को लेकर के आज भी सड़क पर जा रही है। बाकी राजनीतिक पार्टियां अपने अपने बाड़ों के अंदर घुसी हुई हैं और हम लोग जो जनता से जुड़े हुए जो मुद्दे हैं उनको लगातार उठा रहे हैं। इसी में जब राजस्थान से बाहरी प्रत्याशियों की, जैसे हमने आपसे पहले बात करी थी, बाहरी प्रत्याशियों की बात आई तो आम आदमी पार्टी ने विभिन्न जो हैं हमें जो पहलू हैं इसके उनको बहुत बारीकी से अध्ययन करना शुरू किया। और हमारे जो प्रभारी महोदय हैं विनय मिश्रा जी, उनके संज्ञान में कुछ एक ऐसे पॉइंट्स आए जिनको उन्होंने, जो उपलब्ध जानकारियां थी उनके पास, उन्होंने ट्विटर के माध्यम से उनको लेकर के जानकारी को सार्वजनिक किया। अब यहाँ पर जब सार्वजनिक किया गया तो एक राजस्थान की एक प्रादेशिक पार्टी ने उस पर रिएक्शन स्टार्ट किया और अनर्गल प्रलाप शुरू कर दिया। उनके बारे में हम सिर्फ एक ही चीज़ बोल सकते हैं कि इसे बोलते हैं चोर की दाढ़ी में तिनका, क्योंकि प्रभारी महोदय ने किसी का भी नाम नहीं लिया था। अब यहाँ पर हमारा रिएक्शन जो साफ है वो ये है कि प्रभारी महोदय ने एक तो नाम लेकर किसी को भी इंगित नहीं किया था, दूसरा जो स्थानीय पार्टी स्वतः संज्ञान सो मोटो लेकर प्रलाप कर रही है उसे कहेंगे चोर की दाढ़ी में तिनका होता है। और सबसे बड़ी बात यह है कि जिस मीडिया प्रत्याशी के लिए उक्त पार्टी उद्वेलित हो रही है। ऐतिहासिक आना सागर झील में मानव अंग मिलने से फैली सनसनी, सूचना पर पहुंची उत्तर पुलिस उप अधीक्षक छवि शर्मा की मौजूदगी में गोताखोरों ने बाहर निकाला और जांच के लिए जवाहरलाल नेहरू चिकित्सालय में मोर्चरी में भिजवाया गया। ऐतिहासिक आना सागर झील में मानव अंग तथा दिखने से सनसनी फैल गई। सूचना पर पहुंची पुलिस उप अधीक्षक छवि शर्मा की मौजूदगी में स्थानीय गोताखोरों की मदद से मानव अंग को बाहर निकाला और जांच के लिए जवाहरलाल नेहरू चिकित्सालय की मोर्चरी में भिजवाया गया। जानकारी देते हुए उत्तर पुलिस उप अधीक्षक छवि शर्मा ने बताया कि आना सागर झील में मानव अंग होने की सूचना प्राप्त होते ही वह मौके पर पहुंची और गोताखोरों की मदद से बाहर निकाला गया। सूचना मिली थी कि पानी में कोई तैरता हुआ पैर मिल रहा है जो ह्यूमन बीइंग का लग रहा है, तो हम मौके पे पहुंचे और इस पैर को निकाला। तो ये कोई अभी तक जो प्रथम दृष्टया लग रहा है कोई व्यक्ति का राइट लेग है जो कि कटा हुआ लग रहा है। जी
क्या रहेगा मैम आगे किस तरह की? आगे तफ्तीश की जाएगी, इसको जमा कराया जाएगा और तफ्तीश करेंगे हम, और तलाश कर रहे हैं कि कहीं ऐसा कोई बॉडी तो नहीं है आना सागर में। मैम हो सकता है हॉस्पिटल वालों ने भी फेंका उसमें। ये इसके ऊपर मैं कुछ भी नहीं कह सकती। सरोवर में सीवरेज का गंदा पानी जाने से तीर्थ पुरोहितों में रोष व्याप्त हो गया। गुरुवार एक बार फिर सीवरेज का गंदा पानी सरोवर में जाने से तीर्थ पुरोहितों में रोष व्याप्त हो गया और पुरोहित सरकार और प्रशासन को कोसते नजर आए। वहीं स्थानीय लोगों ने शासन और प्रशासन से तीर्थ नगरी की बिगड़ी सीवरेज व्यवस्था दुरुस्त करने की गुहार लगाई। वहीं करीब 2 घंटे की कड़ी मेहनत के बाद नगर पालिका की सीवरेज दुरुस्त करने वाली टीम ने सीवरेज चैम्बर में फंसी पानी की बोतल को निकालकर सीवरेज लाइन दुरुस्त किया। सुबह यानी कि तकरीबन 9 समथिंग सूचना मिली थी अपने बाई जी के मंदिर के पास में लाइन चौक होने के लिए। तुरंत प्रभाव से टीम को भेज दिया गया और वर्तमान में लाइन खुल चुकी है। उसमें अंदर एक बोतल एक फंसी हुई मिली थी, उसमें निकाल दी गई है। वर्तमान लाइन चालू हो गई है। अजमेर सरस डेयरी का गुरुवार को आरसीडीएफ एमडी श्रीमती सुषमा अरोड़ा ने अवलोकन किया। अजमेर सरस डेयरी का गुरुवार को आरसीडीएफ एमडी श्रीमती सुषमा अरोड़ा ने अवलोकन किया। इस मौके पर श्रीमती अरोड़ा ने पाउडर प्लांट, व्हाइट बटर, दूध प्रोसेसिंग, घी प्लांट, आइसक्रीम के साथ विभिन्न लेबोरेटरी के माध्यम से दूध की गुणवत्ता, फेट आदि की जानकारी प्राप्त की। इस मौके पर श्रीमती अरोड़ा ने यहां तैयार 56 उत्पादों के बारे में जानकारी पर हर्ष व्यक्त किया। जो थी बहुत ही अच्छी रही, क्योंकि जो एक आधुनिकतम तकनीक है और उसका किस तरीके से बेहतर इस्तेमाल हो सकता है और आम जन को कैसे राहत दी जा सकती है, उसका एक ज्वलंत उदाहरण जो है ये प्लांट है। और जो हमारा उपभोक्ता है, जो हमारी सबसे बड़ी जो कड़ी है इस पूरी चेन में, और हम उपभोक्ता को ये विश्वास कैसे दिलाएं कि जो उत्पाद वो कंज्यूम कर रहा है वो पूरी तरह से जो एडल्ट्रेशन फ्री हैं और बहुत हाई क्वालिटी के हैं। तो टोटल ट्रांसपेरेंसी के साथ जो काम हो रहा है और बिल्कुल ह्यूमन इंटरवेंशन उसमें है नहीं, ऑटोमेटेड प्लांट है और मशीनें जो हैं वो अपने तरीके से काम कर रही हैं और बहुत ही हाइजीन के हाई स्टैंडर्ड्स के साथ और बहुत बड़ी विदेशी तकनीक से बनी मशीनों के साथ जो प्रोडक्ट हैं वो बनाए जा रहे हैं और अंडर ऑब्जर्वेशन और बहुत क्लोज सुपरविजन के तहत बनाए जा रहे हैं। तो मेरे ख्याल से किसी भी उपभोक्ता के मन में अब ये संकोच नहीं रहना चाहिए कि जो सरस का उत्पाद है उसमें कंज्यूम करने में किसी तरह का कोई संशय है। मैडम, गुजरात से प्रतिस्पर्धा बढ़ी जाती है राजस्थान, तो किस तरह से इस प्रतिस्पर्धा में आगे बढ़ा जाता है? देखिए, गुजरात में सहकारिता आंदोलन और डेयरी क्षेत्र में जो काम हुआ है उनकी यात्रा जैसा बता देते 75 साल पुरानी है और बहुत अच्छा काम हुआ है निश्चित रूप से, लेकिन हमें हमेशा जीवन में सुधार की गुंजाइश हमेशा है और जो उनका अनुभव है उनसे भी हम सीखने की कोशिश कर रहे हैं और जितनी तरक्की उन्होंने की है तो ऐसी क्या चीज़ें रही हैं या कोई कमियां रही हैं या हमारे नेटवर्किंग और रीच में कुछ कमियां रही हैं तो उसको हम सुधारने की कोशिश कर रहे हैं। मैं जो आपको बता रही थी कि जो हमारी रीच है, गांव-गांव तक हम अपनी पहुंच बढ़ाना चाहते हैं। हमारा ध्येय ये है इस वक्त, निश्चित रूप से ये बिज़नेस एक्टिविटी है तो एक हेल्दी कंपटीशन तो हमें रखना ही होगा और हमारा पर्पस जो है और काम करने का तरीका ये रहेगा कि जहाँ भी गांव में दूध है वो दूध आरसीडीएफ को दिया जाए, सहकारी समितियों को दिया जाए। प्राइवेट डेयरी के साथ निश्चित रूप से हमारा कंपटीशन है, लेकिन हमारी पकड़ इतनी मजबूत होनी चाहिए कि जो किसान पशुपालक है उसके मन में ये बिल्कुल भरोसा हो कि मुझे भुगतान जो है समय पर मिल रहा है, किसी तरह की कोई परेशानी नहीं हो रही और मुझे जो अपना जो भी एक्स्ट्रा मिल्क है, दूध है, वो मुझे सहकारी समिति को ही देना है। तो हम अपनी रीच बढ़ा रहे हैं, महिलाओं को इससे ज़्यादा जोड़ रहे हैं और एक क्लोज नेटवर्किंग हम बिल्ड करने की कोशिश कर रहे हैं। पशुपालन को किस तरह से और ज़्यादा बढ़ाने के लिए क्या कुछ स्कीम है आपके पास? पशुपालन के पूरे सेक्टर के स्ट्रेंथनिंग करने के लिए पशुपालन विभाग है। निश्चित रूप से हमारा जो स्कोप है वो डेयरी से रिलेटेड है, तो डेयरी से रिलेटेड जो भी एक्टिविटीज़ है और उसमें पशुपालन विभाग का जो भी सहयोग रहेगा वो हम लेते हैं। महिलाओं को किस तरह से जोड़ोगे आप? बोल रहे हैं कि महिलाओं को सशक्त डेयरी के माध्यम से करेंगे, आपने बताया। रहने के लिए देखते रहिए आपके मोबाइल पर न्यूज एक्सप्रेस आवाज आपकी यूट्यूब न्यूज चैनल को भी लाइक करें, सब्सक्राइब करें और शेयर करें। नमस्कार दोस्तों, मैं सीमा, तब तक के लिए इजाजत, मिलते हैं कल नए